कोई भी मेटल और कोई भी एसिड अगर रिएक्ट करते हैं तो क्या बनाता है? सॉल्ट और हाइड्रोजन गैस। ये हम करेंगे आज एक इसका छोटा सा। मेटल के लिए ले लिया हमने एल्यूमिनियम और एसिड में ले लिया HCl। एल्यूमिनियम और HCl ये मेटल है, ये एसिड है, दोनों रिएक्ट करेंगे तो क्या बनाएंगे? एल्यूमिनियम का सॉल्ट विच इज AlCl3। एंड अलोंग विद दैट कौन सी गैस रिलीज होगी? हाइड्रोजन। हाइड्रोजन गैस की प्रॉपर्टी है वो कैसी साउंड प्रोड्यूस करेगी? पॉप साउंड। ठीक है, तो यही वाला एक्सपेरिमेंट आज हम करेंगे। ठीक, तो देखो बेटा, ये हमने एक टेस्ट ट्यूब ली हुई है, इसमें पहले से हमने क्या ले रखा है? एल्यूमिनियम मेटल है। क्या ऐड करेंगे इसमें? तो बेटा ये थोड़ा सा ये एसिड लिया मैंने, दिख रहा है ये हाइड्रोजन गैस के बबल निकलते हुए दिख रहे हैं? तो ये देखो, ये हाइड्रोजन